खट्टा खट्टा कर दे मुंह भाई। ये है डॉक्टर साहब, और ये जो इन्होंने यहाँ पे रखा हुआ है, ये ऐसी आयुर्वेदिक दवाई है, इनके बारे में बताएंगे कि इससे होता क्या है। फूफा जी बताएंगे कुछ। इनसे जुकाम ठीक हो जाता है, श्वास नली शुद्ध हो जाती है, और परमानेंट इलाज है एकदम, जुकाम का। पुराने से पुराना। जुकाम ठीक हो और हमने अभी अभी जस्ट देखा, भाई हैं हमारे साथ, भाई को ज़ुकाम था, अभी नाक बह रही थी थोड़ी देर पहले, और भाई ने जैसे ही खाया, और खाने के मतलब 15 मिनट के बाद, 15 मिनट हो चुके हैं भाई, देखो भाई अभी भी खा रहे हैं, तो खाने में कड़वा नहीं है ये, मीठा मीठा है। और ये देखिए, और भाई का नाक एकदम बंद हो चुका है। बढ़िया अच्छा है। ये देखिए, ये पेड़ है, इसका नाम है, फूफा जी क्या नाम है इसका? लिसोड़ा। लिसोडा। लिसोडे का पेड़ है भाई साहब, ये आपको मिलेगा नहीं। ये पेड़ धरती पे मुश्किल से 111 पेड़ थे, और उसमें 100 पेड़ तो इंडिया के बाहर के थे, तो बाकी बच्चों का 11 पेड़। ये गांव लुआरी टिब्बा, और ये इधर आयुर्वेद की धरती है भैया, आयुर्वेद की धरती। चलो भाई।